Assalamualaikum viewers, you are watching Pagi Views. This is Haider Ali. Assalamualaikum, this is Ziaur Rahman. अस्सलामुअलैकुम, दिस इज अली जाहिद। अस्सलामुअलैकुम, दिस इज शाहिद। हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक और करें। आप यार हमें हाँ, और आप हाँ, देख ये रहे चार हैं चीज चल हाँ, रही चार है। चीज। अच्छा आप आप देख रहे हैं हमारा हमारा चैनल चैनल पाक रिव्यूज। आप बोलो। हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें। शेयर करें सब्सक्राइब करें। कमेंट्स करें और शेयर करें और बेल आइकन पर लाजमी प्रेस करें। तो आज व्यूअर तो तुसी मेरा मोबाइल लटका दो प्रेस करते करते। हमारा इतना महंगा कैमरा है वो कितना जाएगा। हाँ। अच्छा व्यूअर, आज जिस वीडियो पे हम बताइए रिएक्ट कितना करने जा महंगा रहे हैं वो है टिकटॉक शेरनी रिवॉल्वर रानी। स्पेशल क्वीन ऑफ टिकटॉक। टिकटॉक। टिकटॉकर है ये और इसकी रिक्वेस्ट भी काफी ज्यादा आ रही थी। सो फर्स्ट लेट्स वॉच द वीडियो, आफ्टर दैट वी विल गिव द फीडबैक एंड रिएक्शन अकॉर्डिंग टू द कंट्रोल कंट्रोल। तो मैं था भी मार के टिकटॉक शेरनी रिवॉल्वर रानी। चलिए आप ओके। रिवॉल्वर चलाती है क्या? पता नहीं बतलाती होगी शायद इसके अंदर। ओके लेट्स स्टार्ट। 1 2 3 जैसे कलयुग का रावण। स्पेशल वाकई अच्छे हैं लोग। क्या है शराबी क्या शराबी दिल में जिसके गम न हो लुट गया समझो शराबी पास जिसके हम न हो एक्सप्रेशन उसके छोरी गले आंख लड़की बिना पूछे दिल के वो मां बड़ी अपना बड़े खाते कि नहीं खाते? होठ मैं भी खाता हूँ। बोले मैं भी खाता हूँ। तो मना किया था तूने ये खाता हूँ। की गरारी अड़की ये गुच्ची अरमानी पिछे रोटी जवानी चेक कर दी बरंडा चेंज वाले कैसे हो जाती है? आज तो कितनी फिट लग रही है। फैशन की हुंदा तेरे यार का तो वखरा सवा हाँ जी ओ मेरा सुट पटियाला कितनों को मार डाला हम पंजाब दी में कुड़ी सरदार ओ मेरा सुट पटियाला कितनों को मार डाला हम पंजाब दी में कुड़ी सरदार नी जुत्ती मेरी है कि कम सारी कट दिए वो तेरे तो भी ज्यादा बखरा सुहागनी वखरा सवागनी बूहे बारियां इन्नाले कंधा टप के मगी चुटके ले आते जावी हवा बनके बूहे बारियां है बूहे बारियां यार इसकी स्पेशल इसकी एक्टिंग बहुत लेवल है यार। तेरे जलवे मेरा भी पता है मैं न मानू कभी हार तेरी मेरी दुनिया में बेहिसाब प्यार मैं हूँ एक एंजल और डेविल मेरा यार। अरुणाचल असम मणिपुर मिजोरम मेघालय त्रिपुरा सिक्किम and Nagaland. This is the northeast, seven sisters southern land. We belong right here, not China or Japan. No. कितना मोटो सुने आजकल जिम जा रही है बर्गर छੱਡ के सलादा खा रही है जो मर्जी कर ले पर नाम तेरा मोटो ही रहना। हो जब दुनिया में हो जब दुनिया में हो जब दुनिया में स्पेशल एक्टिंग बहुत फिट है यार। मुझे लगता है इसकी बॉलीवुड में आ जाए। बात कर आना चाहिए वैसे। मैडम तू मेरे बिना जी सके है ना ये सके है ना। की कसम जी है सके मरू मैं भी गोनी और सुने आगे से ना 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 लेफ्ट। यार ये टिकटॉक यार। इतना चढ़ा हुआ है ना सर पे। आज मम्मी कुछ काम की बात बता रही थी मुंह से यार, निकल ये तो गया इतनी "हाँ, cute तेरे है। बात समझ गया, चल।" नहीं वैसे लग इतनी रही है चोर ऐसी। चप्पल पड़ा है ना मुंह पे। कुछ किसी किसी टिकटॉक में बहुत फिट लगती है। हाँ चेंज हो जाती है। मुंह से भी निकल सकता है। मम्मी टोटली चेंज हो जाती है। इधर सुनो स्पेशल भी फेमस हो गई टिकटॉक पर मैं रियली अरे टिकटॉक पर फेमस हो गई, इस पे वीडियो बनाई थी ना कि जल्दी तो आंदे तेरे बात को रुक जा। क्या बोलोगी तुम्हें बेटी फेमस हो गई। इधर और चेंज है। जादू तेरा मुझ पे चल गया। जा भी बैठा हुआ डूबा जरा सी शाम होने दो लौट जाऊंगा मुझे ना काम तो होने दो।
और मुझे बदनाम करने का बहाना ढूंढते हो मुझे क्यों? मेरा नाम तो होना। मैं खुद हो जाऊंगा बदनाम, पहले नाम तो होने दो। भिखारी मत यहाँ पे भी चेंज जो है। जाता है उसे क्या चीज है यार ये? वो ये बोल वापस रहा भी है, जरूर TikTok आएगा। से। तू एक बार कामयाब तो हो। कश्मीर की बोतल में पंजाब का पानी है, ये दौर तरक्की भी आफत की निशानी है। बच्चों पे बुढ़ापा है, बूढ़ों पे जवानी है। जीवन में इतना कमाओ कि बेटे की शादी में दहेज मांगने की नौबत ना आए। बेटी को इतना पढ़ाओ कि दहेज देने की जरूरत ना पड़े। दुनिया छूना चाहे मुझको यार इसका टिकटॉक कितना फिट है। जैसे उनकी सारी की सारी सिंगल बैंड है यार। वाह पिछली वाली भी यार एक्टिंग कमाल यार। फैशन देख। तू कभी उदास नहीं होती क्या? नहीं, क्यों? क्योंकि कोई मनाने वाला है ही नहीं। जे तो छड़ना भी होया इनका। इश्क जुनू जब हद से बढ़ जाए, हंसते हंसते आशिक सूली चढ़ जाए। इश्क का जादू सर चढ़ कर बोले, मगर हर बात लिख दूंगा। आधी लिखूंगा मगर हर बात लिख दूंगा। तुम गालियां मत देना मेरे पीठ के पीछे। उठा ली कलम तो तुम्हारी औकात लिख दूंगा। कंजूस है वे पूरा मक्खी चूस है, नेचर तो निरा खड़ूस है। वे कदे हंस लिया कर डुब जानिया, मैनू लहंगा पाना मैं ठहर जा। कल साडा फंक्शन है तो लहंगा पा के लेके जाना मैं। लागी झूठे ना लागी खुश है। झूठे ना लागी झूठे ना। एक गोरा रंग दूजा रवे फैशन च उत्तों नखरे दी करी जहां में अतनी। मारते वपार नी तू हुस्न खलार नी, तू बिजनेस कर दिते ठपनी। तेरी वॉक तेरी टॉक बड़ी ग्रैंड। सारे दिन हंसता रहता हूँ, लोग पूछते हैं क्या बात है भाई, बहुत खुश है बहुत खुश है। एक दिन माँ आई और बोली बेटा क्या हाल बना रखा है? क्योंकि माँ से ज्यादा कोई नहीं जानता। सही कहा भाई इसने। भैया को इंग्लिश में स्वीट माँ से ज्यादा कोई नहीं जान भैया सकता। खुश हो जाते हैं, लेकिन भैया को हिंदी में मीठा बोलते हैं तो भैया भड़क जाते हैं। ऐसा कैसे चलेगा भैया? अपने मयार से नीचे तो मैं आने से रहा। शेर भूखा हो मगर घास तो खाने से रहा। शुरू तब से डर रहता है मेरा सबकी आंखों में अपनों का अपना, मैं तेरा बुरा सपना, मैं जिसका फैन उसकी बटे मेरी बातों से। बातें सुनो मेरे ध्यान से, वार करूं तुम पे मैं शब्दों के बाण से। टांगों के नीचे से निकलेगी धरती और बचा कुछ खून तेरा निकलेगा कहां। आगे वाली लाइनें सारी सुनो स्लो मोशन में। हाथ लगाओगे तो डर जाएगी, बाहर निकालोगे तो मर जाएगी। हाथ लगाओगे तो डर जाएगी, बाहर निकालोगे तो मर जाएगी। सोचा भी नहीं था ये लाइन मछलियों से बेटियों तक आ जाएगी। साउथ से नॉर्थ में आया है और स्मार्ट बन रहा है तू। साउथ इंडिया, नॉर्थ इंडिया, ईस्ट वेस्ट, हमारे यहाँ इतने सारे इंडिया नहीं, सिर्फ एक ही इंडिया है। सात फेरों से बंधा जन्मों का ये बंधन, प्यार से जोड़ा है रब ने प्रीत का दामन। है नई रस्में नई कस्में नई उलझन। ये देखिए पता है, फिर मेरे पता है हमें। आई स्कैन हो, स्कैनर हो आप तुझको दिखाता हूँ। उठा के जनाब शायर की कलम, तेरे वहां मैं नामर्द लिख के दिखाता हूँ। ये देखे बीजान चाची, देखे कैसे घूर रही है मुझे ये। हाँ तो क्या करूँ? आंखों पर पट्टी बांध दूँ, मुंह पे टेप लगा लूँ कि आप जनाब की शान में कोई गुस्ताखी ना हो जाए। हाँ ये देख हदीना करा के पता नहीं मुसीबत डाल दी है मेरे गले में। तब तो अच्छे कमरे में मिलो। एक्टिंग अच्छी है यार। ओ यार पहले बोल खुद ही कमेंट है। मैं साइड में रीड कर देने। ओके वेज वीडियो बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छी ये थी सही है। वीडियो बहुत अच्छी थी। वीडियो ये पहला एंड कमेंट ये होता किसने सजेस्ट की थी वैसे? इसने भी की थी आज की माय टिकटॉक्स में सबसे अच्छी टिकटॉक थी। मतलब बहुत यार, वाकई शेयर मैंने थी उसका यार। पहले थंबनेल देखा ना,
लड़की को देख के मैंने एक्सपेक्टिंग किया था कि इतनी अच्छी टिकटॉक्स होंगी उसकी। मैंने कहा था कि एवरेज नॉर्मल सी होगी। एक्सप्रेशन उसकी क्वीन है, एक्टिंग, एक्सप्रेशन और उसके लुक्स, उसकी लुक्स इतनी चेंज होती है ना, मतलब जैसा टिकटॉक बनता है ना उसकी लुक्स भी ऐसे हो जाती है। अगर एंग्री टिकटॉक्स है तो उसके अंदर एंड एक्टिंग चेक और मुझे तो लगता है कि इसने कि ड्रामे में आने लग जाए ना इंडिया पे। वैसे आना चाहिए यार, आना चाहिए, पक्का आना चाहिए। एक्टिंग इसकी बहुत अच्छी है, शायद आती हो, क्या पता। हाँ हो भी सकता है, हमें पता नहीं है, पर अगर एक्टिंग की बेस पे देखा जाए तो मुझे लगता है कि इसको आना चाहिए। और कैसे ये एक कैरेक्टर से दूसरे कैरेक्टर में जाती है, यानी कि बेस्ट फिट है ड्रामे के लिए। कैरेक्टर के अंदर घुस जाती है, पता ही नहीं चलता कि मतलब एक्टिंग कर रही है कि रियल में घुस जाती है। हाँ जी घुस जाती है। क्या कहा आपने? मैं क्या घुस जाती है एक्टिंग में। एक्टिंग अभी मैं चुप हो गया। समझ तो आप गए होंगे। वीडियो वाकई बहुत अच्छी, मजा आया इसमें। हाँ जी वाकई बहुत अच्छा है। तो आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं हमें लाजमी कमेंट करके बताइएगा, और हमारे चैनल को लाइक करें, सपोर्ट करें, सब्सक्राइब बोलो ना, वो बता दिया है सामने। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल का आइकन दबा के। अली जाहिद को बार-बार क्यूट किया। हमारी वीडियो बनाते बनाते भी अली जाहिद किसके सियाह के लैपटॉप पे नीचे आ रहा था। अली आप बहुत क्यूट हैं। अच्छा यार बहुत क्यूट है यार अली। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। Raindrop, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. You fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up, open the crock pot.